सो हेलो गाइस, मैं हूं सिद्धार्थ और आप देख रहे हैं मेक इट सीड। तो फिर आज हम बनाने वाले हैं DIY ड्रिल मशीन। सो लेट्स मेक इट।
तो इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें और नए वीडियो के लिए कमेंट करें। See you in the next video.